दोस्तों, यह लड़का कटहल बागान से कटहल को काटकर घर ले जा रहा होता है। तभी रास्ते में लड़के की जोर से सूसू आ जाती है। तभी लड़के ने सोचा, मैं इस कटहल को इंसान ही पुतले के हाथ में रख देता हूँ, जाकर सुसु कर लेता हूँ। कभी लड़का सुसु करने के लिए चला जाता है। यह इंसानी पुतले ने भी सोच रखा था, हम क्यों ना इस कटहल को अच्छे से गीली मिट्टी में पूरे कटहल को लगा देता हूँ, ताकि जब वह लड़का मेरे पास आए, यह कटहल उसे पता ही नहीं चलेगा इसका कटहल कहाँ है, और मैं इस कटहल को अपने घर ले जाऊंगा, अपनी पत्नी और बच्चे के साथ बहुत मजे से खाऊंगा। दरअसल दोस्तों, ये इंसानी पुतला इतना गरीब रहता है दोस्तों, जो इस कटहल खरीदने के लिए उसके पास 1 रुपया भी नहीं रहता है। और सोच रखा था, रुको, तुम वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, तुम्हारे घर खुशखबरी आने वाला है। लड़के ने कभी ना कभी तो मेरे हाथ कटहल आएगा ही। जब मेरे हाथ कटहल आएगा, उसे चुराकर